चिकन बनाने आए थे, तेल लगाना था उसमें। दिनों बाद ब्लॉग स्टार्ट करें, मतलब बहुत दिनों बाद बाहर निकले हैं। आज मौसम अच्छा था, संडे था, और हम हॉस्टल के लोग हैं सारे, मतलब मेरे हॉस्टल के दोस्त हैं सारे। तो अभी हमने शुरू करें, हम आपको बताते जा रहे हैं। हम भी चिंगे के साथ हैं, हम भी चिंगे के साथ। तो अच्छी तरह से ब्लॉग है, अच्छा ब्लॉग है, देखो ब्रो ले रहे हैं भाई। तो आज हम ब्लॉग बनाने जा रहे हैं। मोहित भी आज हमारे साथ है। आज सारे हॉस्टल वाले जितने भी हैं सारे हॉस्टल वाले, और अभिषेक भाई मेरे साथ है। तो मिलते हैं आगे। आलू वाला भी सर, शिमला फुल गैस का बंदा, तुम चले जाओगे कहीं पे भी मजाक है सर। ये हेलमेट का शीशा लगाओ सर। क्या है ये? हाँ, ये कटरीना कैफ वाला हेलमेट क्यों पाया है? ये लोग धोखा देके खुद खाने बैठे हैं यहाँ पे। ये अनिल का आइडिया था, इसने धोखा दिया है यहाँ बैठा है खाने के लिए। और ये प्रधान था, ये ये देख। तो देखो भाई, हम लोगों के साथ थे और भी बंदे हैं, वो पेलते हुए गए आगे अपनी बाइकों को। ये वाला ऑडियो भी आना चाहिए। आएगा। ये लोग पेलते हुए गए हैं। देख, हम तो मजे से जा रहे थे भाई, अब हमको भूख लगी, हम खा रहे हैं यहाँ पे कुछ। ये एडवाइस आरिफ ने दिया कि भाई रुक के कुछ खा लेते हैं, कुछ खा लेते हैं। और ये राइट। राइट। हम डेस्टिनेशन पर रीच हो चुके हैं। शोएब जी, मैं कह रहा हूँ नीचे बैग लेने की जाके। नीलकमल, अंशुल, अविनाश, राहुल टकले, शोएब, अनिल, सौरभ ब्रो, मोहित, अभिषेक ब्रो, यो ब्रो, चिकन। चिल मारेंगे अपन लोग, हैक करेंगे, चिल मारेंगे। यार चलने यार।
बियर गिल्ली भोसड़ी का आदि मैंने पाकिस्तानी सब मंगाए भोसड़ी के चूल्हा बनाने नहीं आ रहा। ये प्लेट ये गांड में देखो पहले खा बनाई है नहीं, ले लो प्लेट पहले। ये पूरा रात का जुगाड़ करके बैठा। मालिक साहब तेल निकालते थे, चिकन बनाने आए थे, तेल लगाना था उसमें। बहुत नहीं हो गया यार? अरे हाँ, बराबर बराबर निकालेगा ना दोनों में से, सब में से। ये अक्की भाई ने इतना पेट्रोल चोरी करा है, अब ये तीसरी बाइक से निकालने लगा ये बंदा। यहाँ तो बैठने का भी नहीं है। बड़ी मेहनत कर रही है, बना रहे हैं, खा रहे हैं। Moving back to हाउस बेबी। साले ये तो गिल्ले होंगे ही, चाहे तो जितना मर्जी जोर लगा ले।